हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन। आज हम ऐसा काढ़ा बनाएंगे जो कि इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और जर्म से फाइट करने में हमारे शरीर की हेल्प करेगा। लेट्स सी इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। इसके लिए मैंने 2 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। और ये मैंने पेपर लिया है, ब्लैक पेपर, इसे क्रश कर लिया है, काली मिर्च को। और ये मैंने अजवाइन ली है आधा चम्मच और आधा चम्मच देसी पिसी हुई हल्दी। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए 1 गिलास पानी लेंगे। गैस को मैंने ऑन कर दिया है और इसमें ये सब चीज़ें डालेंगे। मैंने अदरक डाला, क्रश्ड काली मिर्च, ब्लैक पेपर। आप चाहें तो इसे पाउडर भी डाल सकते हैं इसका। आधा चम्मच अजवाइन डाली है, पिसी हुई हल्दी। इसे मिक्स करेंगे और इसे पकने देंगे। इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि ये आधा ना हो जाए, जब तक ये पानी आधा ना हो जाए। इसे हम मीडियम गैस पर अच्छे से पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसको पकते हुए लगभग 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और ये हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। गैस को बंद कर देंगे और इसे कूल डाउन होने के लिए रख देंगे। ये थोड़ा ठंडा हो गया है, इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। इसे हम जार में भी निकाल सकते हैं और इसे स्टोर करके रख सकते हैं। हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। इसे हमें सुबह शाम 1-1 चम्मच ले सकती हैं और बच्चों, इसमें हम थोड़ा सा काला नमक डालकर बच्चों को दे सकते हैं। ये सर्दी, जुकाम और खांसी और बुखार के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस काढ़े को आप हल्का गर्म करके यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक यू, बाय बाय।